हेलो दोस्त, आज हम गल्फा ड्रिल काउच सिरप के ऊपर बात करने वाले हैं। और इस वीडियो में आज हम बताएंगे कि गल्फा ड्रिल सिरप का यूज किस किस चीज़ में करते हैं। तो जैसा कि आपको स्क्रीन पर कॉम्पोजिशन दिख रहा होगा, गल्फा ड्रिल के ऊपर कॉम्पोजिशन। और इसकी जो कंपनी है ये गल्फा लेबोरेटरीज लिमिटेड है। इस कंपनी जो है ये गल्फा ही इसको प्रोडक्ट को बनाती है। और इसका प्राइस की बात करें तो 106 रुपये 20 पैसे हैं। ये सिर्फ आपको किसी भी मेडिकल स्टोर से बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। और हम बात करें इसका यूज को, तो इसका यूज हम लोग निमोनिया, खांसी, जुकाम, बलगम ये सब में इसका हम यूज करते हैं। चाहे तो आप सूखा खांसी में भी इसका ले सकते हैं इस सिरप को।